ठीक है ठीक है ठीक है, बैठ जाओ। अच्छा बताओ भाई टोनी, आज तो ऐसे गुमसुम कैसे बैठा है? अरे बस कुछ नहीं सर, ऐसे ही बैठा हूँ। और मैंने तो इसलिए पूछा, वो आज तेरा दोस्त रोकी नहीं दिखा, वो नहीं आएगा क्या आज स्कूल? अरे आएगा तो सर, पर पता नहीं कहाँ है वो। अच्छा तुझे क्यों नहीं पता, वो तो तेरे दोस्त। अरे कहाँ है सर, मैं का उसके सब दिन आगे पीछे चिपका रहता हूँ। अच्छा चल ठीक है, खड़ा जो जो मैं क्वेश्चन पूछूंगा आंसर बता। अच्छा सर। अच्छा सबसे ज़्यादा खतरनाक मछली कौन सी होती है? सर जी व्हेल। अच्छा पानी में पाए जाने वाले जानवरों का नाम बता। सर जी मछली, मगरमच्छ और छोटी छोटी मछली, स्टार फिश। अच्छा सबसे ऊंचा पर्वत कौन सा है? सर जी हिमालय। अच्छा ठीक है चल बैठ जा। माय कमिंग सर। ओहो आओ भाई रोकी, इसने तो बता दी टोनी ने, अब तूने नहीं बताई तो तू तो गया। अच्छा सर पूछिए। वो चलिए बता दे क्या क्या पूछे थे तुझसे। एक पर्वत, मछली, खतरनाक मछली, पास, ऐसे ही पूछा था। अच्छा अच्छा अबे साले रुक जा, पूरा क्वेश्चन तो सुन लेता, ये मरेगा पक्का। अच्छा बताओ सबसे ज्यादा गर्मी कहाँ होती है? सर जी पानी में। अच्छा बे अच्छा। अच्छा राजस्थान में पाए जाने जानवरों के नाम बताओ। सर जी मछली, मगरमच्छ, स्टारफिश। अच्छा बे साले किसने बताया? अब गया तू, मेरा झुक रेट मैं नहीं झुकूंगा।